फ्रेंड, वेलकम टू यूट्यूब चैनल सोन क्लिनिक। आशा करता हूँ कि आप स्वस्थ होंगे। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम आपको डेक्डान एक स्टेरॉइड इंजेक्शन है जिसका फार्मूला है डेक्सामेथासोन सोडियम फास्फेट आईपी इंजेक्शन होता है फ्रेंड्स, जिसको हम ग्लूकोन स्टेरॉइड नाम से भी जान सकते हैं। फ्रेंड्स, हम आपको वीडियो में दिखा रहे हैं ये इंजेक्शन डेक्डान, जो कि उखाट कंपनी का 2 ml का ये बहुत ही इफेक्टिव, बहुत ही पॉपुलर प्रोडक्ट है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं जिसका डेक्डान नाम आपको वीडियो में दिख रहा है। आप देख सकते हैं इसका स्टेरॉइड इंजेक्शन है, जो कि डेक्सामेथासोन सोडियम फास्फेट आईपी इंजेक्शन। 2 ml का ये मल्टी डोज वायल फ्रेंड आप देख सकते हैं, जिसकी MRP है 11 रुपये 57 पैसे। आप दोनों तरफ से देख सकते हैं फ्रेंड्स। आपको मार्केट में और नेम से भी मिल जाएंगे। कुछ ब्रांड नेम के बारे में बता रहे हैं, जैसे डेक्सोना, मेरीडेका, डेक्डान, ये सब बहुत ही पॉपुलर ब्रांड है फ्रेंड्स। आपको मार्केट में 2 ml, 4 ml और 20 ml मल्टी डोज में आपको मिल जाएगा। हर कंपनी की अलग अलग MRP रहेगी फ्रेंड्स, थोड़ा सा उसमें डिफरेंट रहेगा MRP में। किसी का 1 रुपये ज़्यादा या किसी की 1 रुपये की MRP कम हो सकती है फ्रेंड्स। हम आपको वीडियो में डेक्डान 2 ml बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही इफ़ेक्टिव स्टेरॉइड मेडिसिन है, जिसको हम वीडियो में दिखा रहे हैं फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं वीडियो में बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है फ्रेंड्स, जिसका यूज आप किन किन कंडीशन में कर सकते हैं हम आपको वीडियो में आगे बता रहे हैं। जैसे आपको एलर्जी की समस्या हो, किसी मेडिसिन के कारण एलर्जी हो, चाहे किसी खाने पीने की सामग्री के कारण एलर्जी हो, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। व्यक्ति को एलर्जी की समस्या हो, जैसे बॉडी में खुजली, लाल चकत्ते, फफोले, एलर्जी के कारण वोमिटिंग की समस्या हो, तो आप उस कंडीशन में इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। आप थ्रोट की कंडीशन यानी गले में सूजन हो, टॉन्सिलाइटिस की समस्या हो, निगलने में दर्द हो रहा हो, तो उस कंडीशन में आप यूज कर सकते हैं। आप निमोनिया के केसों में डेक्डान इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। आपको निमोनिया के केसों में जैसे व्यक्ति में सांस लेने में दिक्कत होती है, बलगम शिकायत होती है, फेफड़े में पानी भर जाता है, तो आप उस कंडीशन में आप इसका यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। बीवाइट यानी अगर आपको मधुमक्खी ने काट लिया हो, स्वेलिंग हो, जलन हो रही हो, दर्द हो रहा हो, तो उस कंडीशन में आप डेक्डान इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। अस्थमा के केसों में व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत हो, दर्द हो, बलगम की शिकायत हो, गले में खरखराहट हो, आप उस कंडीशन में डेक्डान इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। हम आपको अगली समस्या के बारे में बता रहे हैं, जैसे कीमोथेरेपी यानी कैंसर की समस्या हो, कीमोथेरेपी का ट्रीटमेंट चल रहा हो, आपको वोमिटिंग की समस्या हो रही हो, उस कंडीशन में आपको ओंडास्ट्रान इंजेक्शन यूज हो रहा हो, आपको वोमिटिंग की समस्या ठीक नहीं हो रही हो, तो आप उस डेक्सोना के साथ में वोमिकाइन एंड ओंडास्ट्रान इंजेक्शन को यूज करके आप वोमिटिंग की समस्या को ठीक कर सकते हैं फ्रेंड्स। आप आर्थराइटिस के केसों में यूज कर सकते हैं। व्यक्ति को जोड़ों में सूजन हो, दर्द हो, शरीर में किसी भी जॉइंट में, तो आप डेक्डान इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं, बहुत ही इफेक्टिव है। आप फीवर के केसों में यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। यूटीआई यानी पेशाब में जलन हो, दर्द हो, तो आप उस कंडीशन में यूज कर सकते हैं। फीवर के केसों में व्यक्ति को शरीर में दर्द हो, आप उस कंडीशन में यूज कर सकते हैं। बुखार की समस्या बार बार हो रही हो, बुखार ठीक ना हो रहा हो, तो उस कंडीशन में यूज कर सकते हैं। सॉफ्ट टिश्यू यानी छोटे छोटे अगर व्यक्ति को शरीर में दाने पड़ रहे हैं, तो उस कंडीशन में आप उसको ठीक करने के लिए यूज कर सकते हैं फ्रेंड। आप बोन की
केसों में यूज कर सकते हैं। हड्डियों में दर्द हो, जोड़ों में दर्द हो तो आप डेक्सामेथासोन इंजेक्शन का यूज आप जॉइंट पेन में कर सकते हैं, उस इफेक्टिव एरिया में। ठीक फ्रेंड्स, हम आपको बता रहे हैं कि इस इंजेक्शन का यूज आपको IV और IM दोनों रूट से कर सकते हैं। अगर आपको IM करना है पेशेंट को तो केवल आप मल्टी डोज 2 ml को IM दे सकते हैं। अगर आपको IV देना है तो आप 2 ml से लेकर के 4 ml 6 ml डोज को आप दे सकते हैं। आप 100 ml NS के साथ में दे सकते हैं, DNS के साथ में सोलो IV दे सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको IM देना है तो 2 ml से ज़्यादा नहीं देना है। फ्रेंड्स, आगे वीडियो में हम बता रहे हैं इस इंजेक्शन के कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं। जैसे अगर व्यक्ति को BP की समस्या हो, ब्लड प्रेशर ज़्यादा रहता हो तो आप उस कंडीशन में व्यक्ति में नहीं दे सकते हैं। लीवर की समस्या हो, जैसे लीवर सोराइसिस हो, लीवर में सूजन हो तो आप उस कंडीशन में नहीं दे सकते। व्यक्ति को पेशेंट को डायबिटीज़ की समस्या हो तो आप उस कंडीशन में भी नहीं दे सकते। स्टमक यानी पेट की समस्या हो, जैसे पेट का अल्सर हो तो आप उस कंडीशन में भी नहीं दे सकते। किडनी की समस्या हो, व्यक्ति का डायलिसिस चल रहा हो तो उस कंडीशन में आप नहीं दे सकते हैं। हार्ट के केसों में नहीं दे सकते। व्यक्ति को अगर हार्ट की समस्या है तो आप उस कंडीशन में व्यक्ति में नहीं दे सकते हैं। फ्रेंड्स, मिर्गी की समस्या है पेशेंट में तो आप उस कंडीशन में भी नहीं दे सकते हैं। फ्रेंड्स, हम अभी वीडियो में बता रहे हैं डेक्डान इंजेक्शन के कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे वोमिटिंग की समस्या, चक्कर आना, घबराहट, ब्रीदिंग यानी सांस लेने में समस्या, डिप्रेशन की समस्या हो सकती है और एलर्जी की समस्या। यानी इस इंजेक्शन के लगाने से अगर आपकी एलर्जी की समस्या नहीं ठीक हो रही, बढ़ रही हो तो आप समझ सकते हैं कि डेक्डान इंजेक्शन से, डेक्सामेथासोन इंजेक्शन से आपको एलर्जी की समस्या है। फ्रेंड्स, हमने आपको वीडियो में डेक्डान सोडियम फास्फेट IP इंजेक्शन के बारे में जानकारी दी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर करें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की समस्याओं का समाधान हो सके। फ्रेंड्स, हम अपनी वीडियो के माध्यम से हम आपको नई नई जानकारी देते रहेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मिलने तक नमस्कार, ओके बाय।